बाजार जैसी काजू कतली अब आपके किचन से। चलिए बनाते हैं। काजू लें, 30 सेकंड तक पीसें। पिसे हुए काजू को एक बाउल में निकाल लें। एक पैन लें और उसमें पानी डालें। उसमें पिसी हुई चीनी डालें। कुछ मिनट तक धीमी आंच पर पकाएं। पिसे हुए काजू डालें। कुछ मिनट तक धीमी आंच पर पकाएं। अब इसे बटर पेपर पर निकाल लें। प्लेट में ट्रांसफर करें। चांदी का वर्क लगाएं। चाकू से टुकड़ों में काट लें। 30 मिनट के लिए फ्रिज में रखें। अब प्लेट से टुकड़े निकाल सकते हैं। अगर पसंद आई हो तो जरूर ट्राई करें। स्वाद बतांदरा फूड चैनल देखने का धन्यवाद।